हेलो दोस्तों, मैं आज आपके लिए एक चटपटी कहानी लाई हूँ। अगर आपको मेरी ये चटपटी कहानी अच्छी लगे तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। कहानी का नाम है कौवा और सांप। एक घने जंगल में एक ऊंचे पेड़ पर एक कौवा घोंसला बनाकर रहता था। उसी पेड़ के नीचे बिल में एक सांप रहता था। उस घोंसले में कौवे ने अंडे डाले थे। एक दिन कौवे को भूख लगी थी, इसलिए वो खाने की खोज में निकल पड़ा। उसी समय सांप अपने बिल से निकला और धीरे से ही पेड़ पर चढ़ने लगा। सांप घोंसले के पास पहुंचा। अंडे देखकर उसके मुंह में पानी आया। कुछ घंटों बाद कौवा अपने घोंसले के पास लौटा। उसने देखा कि कोई अपने अंडे को खा चुका था। कौवा बहुत उदास हो गया। किसने मेरे अंडे चुराए होंगे? इस चोर को तो पकड़ना ही होगा। कौवे ने दोबारा अंडे डाले। इस बार कौवा वहीं छिप गया। उसे चोर को पकड़ना था। कुछ समय बाद नीचे रहने वाला सांप फिर से वहां आया और घोंसले के अंदर अंडे खाने लगा। कौवे ने चोर को पकड़ लिया। वो बाहर निकला। तुम्हारी हिम्मत, मेरे अंडे खाते हो? कौन हो? अरे तो तुम यही हो। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे अंडे खाने की? शर्म आनी चाहिए तुम्हें अपनी करतूत में। क्यों शर्माऊं? मुझे भूख लगी थी, इसलिए मैं तुम्हारे अंडे को निगल गया। अगर दोबारा मेरे अंडे की तरफ नजर डाली तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। तुम क्या मुझे मारोगे? तुम्हें जो करना है कर लो। कौवा बहुत उदास हो गया। उसी समय उसका दोस्त लोमड़ी वहां से गुजर रहा था। कौवा पेड़ से उतरकर अपने दोस्त के पास आया और रोने लगा। अरे क्या हुआ? क्यों रो रहे हो? अरे वो चालाक सांप मेरे सारे अंडे खा गया। मैं उसे मारना चाहता हूँ, पर क्या करूँ? अकेला हूँ। रो मत मेरे दोस्त, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। तुम मेरी मदद कैसे करोगे? मेरे पास एक तरकीब है। तुम रोना बंद करो, मेरी बात सुनो। ठीक है, क्या करना है? देखो प्यारे दोस्त, तुम इस देश की राजकुमारी के नहाने के तालाब के पास जाओ। वो नहाने से पहले गले का हार उतारकर किनारे पे रखती है। उस समय तुम हार लेकर आओ और सांप के गले में डाल दो। क्या सांप के बिल में डाल दूं? भाई, पर उससे क्या होगा? अरे जैसा मैं कहता हूँ वैसा करो और फिर नतीजा देखो। कौवा उड़कर राजकुमारी के नहाने के तालाब के पास गया। वो हार लेकर उड़ने लगा। राजकुमारी ने देखा और वह चिल्लाने लगी। सारे नौकर सावधान हो गए और कौवे का पीछा करने लगे। सांप के बिल में हार डालकर कौवा वहां से उड़ गया। आवाज सुनकर अनजान सांप ने बिल के बाहर झांककर देखा। हार उसके गले में पड़ा था। हार देखकर राजकुमारी के सारे नौकर सांप पर टूट पड़े और उसे मार डाला। सांप के गले का हार लेकर वे लोग वापस चले गए। ये देखकर कौवा बहुत खुश हुआ। उसकी मुश्किल दूर हो गई थी। धन्यवाद दोस्त, तुमने इस मुसीबत में मेरी मदद की। और कौवा खुशी से जीने लगा। दोस्तों, ये दोस्ती की पहचान मुसीबत में होती है। आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।